إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي تمام قسم کی تعریفات اللہ وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و اسماء کے لیے لاکھوں کروڑوں بے شمار لا تعداد درود السلام سید الانبیاء امام الانبیاء امام کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر مختصر حمد و ثنا کے بعد میرے انتہائی قابل احترام بزرگوں اور میرے ہم فکر ہم مشن ہم سفر ساتھیوں اور میری سننے والی اسلامی روحانی پردہ نشین ماؤں اور بہنوں میرے عزیز بھائیوں آج ہمارے اندر جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ مسئلہ مساجد سے دوری ہے اور یقیناً اسلام میں ایمان اور توحید کے بعد سب سے زیادہ جس عبادت پہ زور دیا گیا جس کا تذکرہ کیا گیا جس کو بار بار بیان کیا گیا جس کو بار بار پیش کیا گیا میرے عزیز بھائیوں وہ نماز ہے اللہ رب العالمین نے تمام اپنے احکام وحی کے ذریعے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے اس دھرتی اس سرزمین پر اتارے لیکن جب نماز کا ذکر آتا ہے نماز کا نمبر آتا ہے نماز کی باری آتی ہے اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو اپنے حبیب کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سات آسمانوں کے اوپر اپنے پاس بلا لیا صحیح مسلم شریف کی حدیث ہے میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا سات آسمانوں کے اوپر جب اپنے پاس بلایا تو اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امت محمدیہ کے لیے دن رات صبح شام لیل نہار 24 گھنٹے کے لیے 50 نمازیں عطا کی وہ 50 نمازیں لے کے لوٹتے ہیں آگے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی کہا اللہ رب العالمین نے آپ کو اپنے پاس بلایا تھا کیا چیز عطا کی ہے
कहा मेरी उम्मत के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 50 नमाजें दी है। कहा इर्जे इला रब्बिक, आप लौट जाएं अपने रब के पास, आपकी उम्मत 50 नमाजें अदा नहीं करेगी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर कुर्बान जाए, वो लौट जाते हैं, जाकर अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने ये इल्तिजा ये फरियाद करते हैं कि मेरी उम्मत के लोग 50 नमाजें अदा नहीं करेंगे, नमाजों के अंदर कमी की जाए। अहदीस की किताबों में मिलता है 5 नमाजें कम हो जाती है, बाज हदीसों में मिलता है कि 10 नमाजें कम हो जाती है, और इसी तरह करते करते 5 नमाजें रह जाती है। जब 5 नमाजें बचती हैं तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि आपकी उम्मत के लोग इन 5 नमाजों में भी डंडी मारेंगे, सुस्ती करेंगे, कुताही करेंगे, लौट जाओ अपने रब के पास और अल्लाह रब्बुल आलमीन से और कमी करवा दें। कुर्बान जो आप अलैहिस्सलाम पे, वो तअज्जुब से कहने लगे, ये हदीस के अल्फाज हैं, क्या मेरी उम्मत के लोग दिन रात 24 घंटे में 5 नमाजें भी अदा नहीं करेंगे? मैं किस तरह जाकर अपने रब से ये कहूं कि मेरी उम्मत के लोग 5 नमाजें भी अदा नहीं करेंगे? और मेरे अजीज भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यही ऐलान किया कि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तेरी उम्मत के लोग 5 नमाजें अदा करेंगे, मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन इन्हें सवाब 50 नमाजों का दूंगा। दूसरी बात मेरे अजीज भाइयों, आज दुनिया के अंदर हम किसी ओहदेदार, जो दुनिया का उसका ओहदा है, उसके साथ मुलाकात हो जाए, मसलन वजीर आजम, कोई जनरल से, कोई वजीर आला से, तो मैं अपनी बरादरी में, अपने खानदान में, अपनी सोसाइटी में, अपने रिश्तेदारों में, और मैं ये बताता फिरता हूं, देखो मेरी ये तस्वीर, मेरी उससे ये बातें हुई है, बड़ी शानदार मुलाकात रही है, मैं उसके ऊपर बड़ा फख्र करता हूं। लेकिन मेरे अजीज भाइयों, पूरी दुनिया के बादशाहों का जो बादशाह है, जो रब्बुल आलमीन है, उससे मुलाकात का अगर कोई जरिया है, कोई तरीका है, तो वो एक ही है, वो नमाज है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर आप अपने रब से मिलना चाहते हैं, अपने रब से मुलाकात करना चाहते हैं, अपने रब से बातें करना चाहते हैं, आप नमाज में खड़े हो जाएं। जब बंदा अल्लाहु अकबर कहता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन सारे फरिश्तों को जमा करता है, कहता है देखो मेरे बंदे ने मेरी किबरियाई बयान की है। जब अलहमद शरीफ पढ़ता है, कहता है देखो इसने मेरी हम बयान की है, और यह पूरी की पूरी नमाज अगर मेरे अजीज भाइयों इत्मीनान के साथ, सुकून के साथ और खुशू के साथ अदा की जाए, बंदा नमाज में खड़ा हो, उसको यह पता हो कि मैं अपने रब से क्या कह रहा हूं और अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे इसका क्या जवाब दे रहे हैं, अल्लाह की कसम ऐसी नमाज के अंदर इतनी लज्जत है, इतनी मिठास है, इतना सुकून है, इतना सुरूर है कि दुनिया की किसी चीज में इतनी लज्जत आपको नहीं मिलेगी। कोई मसला हो जाता, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सफर पर निकलते, नमाज अदा करते, सफर से वापस लौटते, नमाज या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, कहा कि तुम अल्लाह ताला से मदद तलब करो, किसके जरिए? सब्र और सलात, यानी नमाज के जरिए। कोई मसला, कोई परेशानी, कोई तकलीफ, कोई खुशी आती, अल्लाह अकबर, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम नमाज का हुक्म देते कि नमाज में खड़े होकर अपने रब से मुलाकात कर ले। मेरे अजीज भाइयों, आओ रब के कुरान पर एक निगाह डाल के देखते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नमाज के बारे में कुरान मजीद के अंदर 750 दफा जिक्र किया है। अगर अकीमुस सलात को आप तलाश करना चाहेंगे, जाओ कुरान को खोल के देखे, 100 के करीब आपको अकीमुस सलात, नमाज कायम कीजिए, नमाज को इख्तियार कीजिए, नमाज पर हमेशगी इख्तियार कीजिए, यानी इसमें कोई सुस्ती नहीं करनी। अकीमुस सलात का मतलब यह है, अगर इसको शुरू किया है तो फिर इसके अंदर सुस्ती, कमी, कुताही नहीं। और आपके कुरान पर एक निगाह डालते हैं, अल्लाह अकबर, कुरान मजीद शुरू होता है अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फी हुदा लिल मुत्तकीन। पहले यह ऐलान किया गया कि यह अल्लाह की किताब है, इसमें कोई शक शुबा नहीं है। इस किताब के अंदर मुसलमानों के लिए, मोमिनों के लिए, अल्लाह से डरने वालों के लिए, तकवा इख्तियार करने वालों के लिए इसके अंदर रहनुमाई है, इसके अंदर हिदायत है।
आगे क्या फरमाया, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युकीमूना सलात। फरमाया जो लोग गैब के ऊपर ईमान लाए हैं, जिन्होंने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को नहीं देखा जैसे हम हैं, ये उम्मत है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम दुनिया से जाने के बाद जो लोग पैदा हुए, गैब के ऊपर ईमान लेके आए, ये अल्लाह की किताब है, ये नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युकीमूना सलात, उन्होंने सबसे पहला काम क्या करना है, नमाज कायम करनी है। जाओ सूरह बकरा की आयत नंबर 43, आयत नंबर 43 उठा के देखे, फरमाया अकीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात वरकउ मर्राकीन। फरमाया नमाज कायम कीजिए, जक़ात अदा कीजिए, वरकउ मर्राकीन। अब नमाज आपने कैसे कायम करनी है, नमाज अदा कैसे करनी है, वरकउ मर्राकीन, रुकू करने वालों के साथ, जमात के साथ, मस्जिद में आकर अपने मुसलमान भाई के पांव से पांव, कंधे से कंधा मिला के आपने नमाज अदा करनी है। जाओ वरकउ मर्राकीन का तर्जुमा तफसीर उठा के देखे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास एक सहाबी रसूल आया, कई बार यह हदीस हमने सुनी होगी, आकर कहने लगा, कहते अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मैं आंखों से अंधा हूं, मैं आंखों से नबीना हूं, मुझे नजर नहीं आता, मुझे दिखाई नहीं देता, आप मुझे इजाजत दीजिए कि मैं अपने घर के अंदर नमाज अदा कर लूं। आज मैं और आप क्या करते हैं, नमाज ही पढ़नी है ना, अल्लाह ने कबूल करनी हुई तो यहां पर भी कर लेगा। वो आंखों से अंधा है, नबीना है, उसे नजर नहीं आ रहा था, कहने लगा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम एक हदीस के ये अल्फाज हैं, रास्ता बड़ा दुश्वार है, मुझे लेके आने वाला कोई नहीं है, आप मुझे इजाजत दीजिए कि मैं अपने घर के अंदर नमाज अदा कर लूं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम उसके चेहरे की तरफ देखते हैं, उस वक्त उसको इजाजत दे देते हैं। ज्यादा देर नहीं गुजरती, उसी मजलिस के अंदर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम एक सहाबी रसूल को खड़ा करते हैं, कहते हैं मुझसे जो सवाल कर रहा था, मुझसे जो ये पूछ रहा था, मैं घर के अंदर नमाज अदा कर लूं, उसको बुला के ले आओ। बुला के लाया गया, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ये अल्फाज, ये कलिमात, ये जुमले अपनी जुबान मुबारक से अदा किए, फरमाया हल तस्मउन निदा, ऐ मेरे साहबी क्या तू अजान सुनता है, क्या तुझे अजान सुनाई देती है। वो आगे से जवाब देने लगा, नाम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जी हां मैं अजान तो सुनता हूं। फरमाया फिर तेरे लिए लाजिम है, फिर तेरे पर वाजिब है कि तू मस्जिद में आकर नमाज अदा कर, तू घर के अंदर नमाज अदा नहीं कर सकता। मेरे अजीब भाई, अल्लाह करे ये एक हदीस मेरे और आपके जहन में महफूज हो जाए, मैं जब कहीं पे खड़ा हूं तो मुझे ये बात झंझोर झंझोर कर कहे कि नहीं तेरी, अगर उस नबी ने सहाबी रसूल की अगर नमाज घर में नहीं हो सकती तो तेरी भी नहीं हो सकती, तुझे भी चाहिए कि तू मस्जिद में जाके नमाज अदा कर। मेरे अजीब भाइयों, आज हमारी हालत और हमारी कैफियत क्या है, फजर की नमाजों में हमारी मसाजिद खाली और वीरान नजर आती है, मुअज्जिन पुकार पुकार के कहता है अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नींद में पड़े हुए नमाज नींद से बेहतर है, नमाज नींद से बेहतर है, ये अल्फाज मेरे और आपके कानों से टकराते हैं, लेकिन मैं और आप सोए रहते हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फजर की नमाज के लिए मुसल्ले पे खड़े होते हैं, अकामत हो चुकी है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ये कहने लगे, कहते हैं मेरा दिल ये करता है, ये कौन फरमा रहा है, दो जानों के सरदार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहते हैं मेरा दिल ये करता है कि जो लोग फजर की नमाज पढ़ने मस्जिद में नहीं आए, मैं जाकर उनके घरों को आग लगा दूं अगर मुझे बच्चे और औरतों का डर ना होता। इतने सख्त अल्फाज अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बयान किए। और एक हदीस में यह आया, अगर फजर की नमाज के बारे में तुम्हें पता चल जाए, अल्लाह अकबर, फजर की जो दोस्त सुनते हैं इनके बारे में क्या फरमाया, खैरु मिन दुनिया व माफिया, ये इतनी ज्यादा फजीलत रखती है कि दुनिया में जो कुछ है इससे ज्यादा ये फजीलत रखती है कि फजर के वक्त तू खड़ा हो अल्लाह के सामने और फजर की दो रकात नमाज अदा कर। मेरे अजीज भाइयों, हमारी और आपकी क्या हालत और क्या कैफियत है, और ये नमाज फजर की मेरे अजीज भाइयों, अल्लाहु अकबर,
अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इसकी अजर के बारे में तुम्हें पता चल जाए, अगर तुम्हारे अंदर इतनी ताकत ना हो, इतनी कुव्वत ना हो कि तुम पांव पर चल के मस्जिद में आ सको, तुम्हें इसकी फजीलत का, तुम्हें इसके अजर का पता चल जाए, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन अता करेगा, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन देगा, तो तुम सर को घसीट के मस्जिद में आओ, सर के बल मस्जिद में आओ, इसका इस कदर अजर है। और फिर फजर के वक्त मैं आज रो रहा होता हूं, मैं आज परेशान हूं कि क्या करूं, हालात बड़े खराब हैं, कारोबार नहीं चल रहा, ये मसला आ रहा है, महंगाई अरूज पे जा चुकी है और मैं बड़ा परेशान हूं, क्या करूं, ये मामलात वो मामलात। यकीनन मेरे अजीज भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तो ये कहा है कि फजर के वक्त मैं रिज़्क तकसीम करता हूं, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की सारी मखलूक फजर के वक्त ची ची करती हुई चिड़िया तुम्हें आवाजें देती हुई नजर आएंगी। लेकिन एक इंसान है वो पढ़ा होता है, उसको पता ही नहीं होता कि मेरा रब मुझसे क्या चाह रहा है। फजर की नमाज के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन रिज़्क तकसीम करता है और वो लोग मारूम हो जाते हैं, अल्लाहु अकबर, जो फजर के वक्त सोए रहते हैं। हाँ, माल उनको मिल जाएगा लेकिन दुनिया की मुख्तलिफ परेशानियों के अंदर वो मुबतला हो जाते हैं, ये मसला एक मसले से निकलते नहीं, दूसरा मसला वो हल नहीं होता, तीसरा मसला शुरू हो जाता है, जो अल्लाह के लिए वक्त नहीं निकालता, फिर अल्लाह ताला उसको दुनिया के अंदर मसरूफ कर देता है। फरमाया मन आराज़ा अन ज़िक्री फ़इन्ना लहू मईशता ज़न्का वनक्शुरहु यौमल क़ियामति अमा क़ाल रब्बी लिमा ख़शरतनी अमा वक़द कुंतु बसीरा। फरमाया जो मेरे जिक्र से, यह नमाज जिक्र अकीमिस सलात अली ज़िक्री, फरमाया जो मेरे जिक्र से एराज करेगा, जो मेरे जिक्र से मुंह फेरेगा, फइन्ना लहू मईशता ज़न्का, मैं उसके लिए उसकी मईशत को तंग कर दूंगा, उसके लिए दुनिया के अंदर उसकी मईशत में उसके लिए तंग कर दूंगा। वह नक्शुरहु यौमल क़ियामत आमा, दुनिया के अंदर मईशत तंग होगी और क़ियामत वाले दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन अंधा करके खड़ा करेगा। वह कहेगा अल्लाह दुनिया के अंदर तो मैं देखा करता था, आज मुझे अंधा करके क्यों उठाया गया। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा कि दुनिया के अंदर तूने मुझे बुला दिया था, आज क़यामत वाले दिन मैंने तुझे बुला दिया है। मेरे अजीज भाइयों, आगे चले सूरह बकरा की आयत नंबर 237 पे एक निगाह डाल के देखे, फरमाया हाफिज़ अला सलात व सलातिल वुस्ता, अपनी नमाजों की हिफाजत करें, बलखसूस दरमियानी नमाज। दरमियानी नमाज कौन सी है? बाज़ हदीसों में मिलता है कि वह फजर की नमाज है। अगर दुनिया के हिसाब से हम हिसाब लगाएं तो मेरे अजीज भाइयों, फजर जोर दरमियान में असर की नमाज आ गई। अल्लाह अकबर, असर की नमाज के बारे में सही बुखारी शरीफ के अंदर हदीस है, फरमाया अल्लज़ी तफूतुहु सलातल असर फकअन्नमा वुतर अहलुहु व मालुहु। जिस शख्स ने एक नमाज असर की जानबूझ के छोड़ दी, एक नमाज असर की जानबूझ के तर कर दी, एक नमाज असर की जानबूझ के जाया कर दी, अल्लज़ी तफूतुहु सलातल असर फकअन्नमा वुतर अहलुहु व मालुहु, उस शख्स की हालत ऐसे है कि उसने अपनी दुनिया, अपनी आखिरत सब कुछ बर्बाद कर दिया, उसके पास कुछ भी नहीं बचा। एक नमाज जिसने मेरे अजीज भाइयों जानबूझ के फोत कर दी, जाया कर दी। मैं आज टस से मस नहीं होता, अल्लाह अकबर की आवाज मेरे कानों से टकरा रही होती है, आओ नमाज के लिए, आओ नमाज के लिए, हय्याल सलाह, आओ नमाज की तरफ, हय्याल फलाह, आओ फलाह की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। तुम्हारी कामयाबी इस बात के अंदर है कि तू अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने अपनी पेशानी को झुका के सुभान रब्बिल आला कह रहा हो, तेरी कामयाबी तो इस बात के अंदर है। लेकिन मेरे अजीज भाइयों, मैं अपनी दुकान पे, मैं अपनी फैक्ट्री में, मैं अपने घर में बैठा होता हूं, मेरे कानों से हय्याल सलाह की आवाज टकराती है, अल्लाह अकबर। मैं बीवी बच्चों के साथ गपशप में लगा होता हूं, मैं इसके अंदर सुस्ती करता हूं, मैं इसके अंदर काहली इख्तियार करता हूं, अल्लाह अकबर। और यह बात मेरे अजीज भाइयों याद रखें, इस्लाम के बाद, कलमा पढ़ने के बाद सबसे पहला जो काम करना है वह नमाज है। जिसकी नमाज ठीक है, दुरुस्त है, उसके सारे अमाल बाकी ठीक है। जो नमाज के अंदर सुस्त है, बैन अल अब्द व बैन अल कुफ्र तर्कुस सलात, मुसलमान और काफर के दरमियान फर्क करने वाली अगर कोई चीज है तो मेरे अजीज भाई वो नमाज है।
फरमाया मन तरक सलात मुतअम्मिदन फकद कफर, जिस शख्स ने एक नमाज जानबूझ के छोड़ी फकद कफर, उसने कुफर किया। एक थोड़ी देर के लिए जरा ये सोचे शैतान के बारे में, इबलीस के बारे में, कितने सईदों का इनकार किया था, एक सईदे का इनकार किया और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको मलऊन करार दिया गया, वो लानती करार दिया गया। लेकिन मैं और आप, अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म है, बार बार कुरान मजीद में आता है, बड़ी सी बड़ी सूरत में सबसे छोटी सूरत को देखेंगे फसल्ली रब्बी का वनहर, उसके अंदर भी आपको नमाज का जिक्र मिलेगा। मेरे अजीज भाइयों, हम इसके अंदर सुस्ती और कोताही करते हैं। आगे चले मुनीबीन इलैही वत्तकू वकीमुस्सलात वला तकूनू मिनल मुशरिकीन, फरमाया अल्लाह की तरफ रुजू करते रहो, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगते रहो और नमाज कायम करो, वला तकूनू मिनल मुशरिकीन, और मुशरिकीन में से ना हो जाओ। मेरे अजीज भाई, इस आयत करीमा पर एक निगाह डाल के देखें, मुफस्सरीन ने यह बात लिखी है कि जो बंदा नमाज नहीं पढ़ता वो मुशरिक है, उसका इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। बड़ी बड़ी किताबें लिखी गई इस बात के ऊपर, फरमाया कि मुसलमानों के साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं, उसको मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन नहीं करना चाहिए, उसका नमाज जनाजा नहीं पढ़ना चाहिए। जो नमाज के अंदर सुस्ती करता है, जो जान बूझ के नमाज छोड़ता है। आगे चलें, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में औरतों के बारे में फरमाया वाकिमन सलात वातिन ज़कात वातिन अल्लाह व रसूलह वकरन फी ब्यूतिकुन्न वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियतिल उला वाकिमन सलात वातिन ज़कात वातिन अल्लाह व रसूलह। फरमाया औरतों, अपने घरों में रुकी रहो और उन जाहिल औरतों की तरह बनाओ श्रृंगार करके बाजार की जीनत ना बनो। यानी कि जो औरत बेपर्दा होकर वो बाजार में निकलती है, अल्लाह का कुरान उसको उसके बारे में ये कहता है कि वो जाहिल है। वकरना फी ब्यूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल उला, जिस तरह पहले जाहिल औरतें किया करती थी। आगे फरमाया वाकई आप नमाज कायम करो और जक़ात अदा करो, वतीन अल्लाह व रसूलहु, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो। तो मेरे अजीज भाइयों, कुरान मजीद की बेशुमार आयतें हैं जिसके अंदर नमाज का जिक्र है, जिसके अंदर नमाज का हुक्म दिया जा रहा है और बार बार इसको बयान किया जा रहा है, बार बार इसको पेश किया जा रहा है, बार बार ये आता है कि नमाज कायम करो, नमाज की पाबंदी करो। मेरे अजीज भाइयों, सूरह मुदस्सर की आयत नंबर 39, 40, 41 पर एक नजर डाल के देखते हैं। अपने घर में जाकर रब का कुरान खोलकर सूरह मुदस्सर की आयत नंबर 39, 40, 41 पढ़ के देखिएगा। फरमाया फी जन्नतिन यतसाअलून अनिल मुजरिमीन मा सलककुम फी सकर, जन्नती लोग जन्नत में चले जाएंगे, जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे। जन्नती लोग एक दूसरे से कहेंगे, भाई अपने भाई से कह रहा होगा, बाप अपने बेटे से कह रहा होगा, अजीज अपने अजीज से कह रहा होगा कि फलां शख्स नजर नहीं आ रहा, कोई कहेगा बेटा फलां नजर नहीं आ रहा, कोई कहेगा भाई नजर नहीं आ रहा। तो वो कहेंगे या तो ठिकाने दो ही हैं, एक तरफ जन्नत है और दूसरी तरफ जहन्नम है। और जन्नती लोगों को ये इजाजत होगी कि वो जहन्नमियों से सवाल कर सकेंगे, वो जहन्नमियों से पूछ सकेंगे कि वो कौन सा गुनाह था जो तुम्हें जहन्नम में ले आया। जन्नती लोग जहन्नमियों के पास जाएंगे, बाप अपने बेटे से मुखातिब होगा, बेटा अपने बाप से मुखातिब होगा, भाई अपने भाई से मुखातिब होगा, इलाके का जो वढेरा था उससे लोग सवाल कर रहे होंगे, पूछ रहे होंगे, आप बड़े इज्जतदार थे, आप तो हाजी साहब थे, आप बड़े नेक थे, लोग आपकी बड़ी कदर किया करते थे, आप निकला करते थे, लोग हाथ उठा उठा के आपको सलाम किया करते थे, आप जिस महफिल में जाया करते थे सारी मजलिस वाले आपके इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाया करते थे, मासला का कुफी सकर, बतलाओ तो सही वो कौन सा गुनाह है, वो कौन सा जुर्म है जो तुम्हें जहन्नम में ले आया। मेरे अजीज भाइयों, आगे से क्या जवाब देंगे? बेटा अपने बाप से कह रहा होगा, अपनी मां से कह रहा होगा, भाई अपने भाई से ये कह रहा होगा, ठीक है दुनिया के अंदर मैं बहुत अच्छा था, ठीक है मैं हाजी था, मैं बड़े बड़े काम किया करता था, मैं अपने बच्चों की तरबियत इस तरह किया करता था,
मैंने ये चीजें उन्हें सिखाई थी, लेकिन कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, मैं नमाज नहीं पढ़ा करता था, मैं नमाज के अंदर सुस्ती किया करता था। आज जो चीज मुझे जहन्नम में ले आई उसकी वजह यह है कि मैं नमाज नहीं पढ़ा करता था। मेरे अजीज भाइयों, आज हमारे घर में कोई मसला हो जाए, मैं नहीं सोचता, मैं नहीं पूछता, कभी ऐसा नहीं हुआ होगा इल्ला माशाल्लाह चंद भाइयों की मैं बात नहीं करता कि हम अपने दुनिया के काम के लिए अपने घर वालों को बिठाते हैं, मशवरा करते हैं, मजलिस करते हैं कि यार ये बात है इसके लिए आप बतलाए। मैंने भी अपने जहन में ये बनाया हो, मैंने भी ये सोचा हो कि मैं रात को बैठूंगा अपने घर वालों से पूछूंगा, हाँ मेरा बेटे बता तो सही आज फजर कहाँ पड़ी है, आज तेरी जोर नमाज जमात के साथ अदा हुई, असर की क्या सूरत हाल थी, मगरब कहां पे पड़ी, ईशा तूने कहां पे पड़ी, आज तेरा दिन कैसा गुजरा, आज सारे दिन में तूने कोई तलावत की, आज कौन से तूने नेकी के काम किए, खैर के काम किए। ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम अपने सहाबा से पूछा करते थे। सहाबा एक दूसरे के सामने आमने सामने आते, एक दूसरे को नसीहत किया करते थे, खैर के कामों के लिए उनको तैयार किया करते थे, पूछा करते थे कि आज आपने क्या किया है। लेकिन मेरे अजीज भाइयों, आज मेरी बेटी अगर नमाज ना पढ़े तो मुझे फिक्र नहीं, मेरी बीवी अगर नमाज ना पढ़े तो मुझे फिक्र नहीं, मेरे भाई अगर नमाज ना पढ़े तो मुझे फिक्र नहीं। दुनिया का काम थोड़ा सा गलत हो जाए तो मैं गुस्से में आ जाता हूं, मैं तैश में आ जाता हूं। मेरे अजीज भाइयों, याद रखो तुम्हारा असल हमदर्द वो है जिसको तुम्हारी आखिरत की फिक्र है। दुनिया तो जैसी कैसी भी है, यह गुजर जाएगी, ये पानी का बुलबुला ना जाने कब मिट जाए, ना जाने कब हमारी जिंदगी की शाम हो जाए, हम सब ने दुनिया से चले जाना है। लेकिन तुम्हारा बड़ा असल बड़ा वो है, तुम्हारा हम दर्द वो है जिसको तुम्हारी आखिरत की फिक्र है। तो मेरे अजीज भाइयों, ये बात याद रखे, नमाज किसी भी हाल में माफ नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाहु अकबर, आप सफर में हैं, दो रकात की जगह चार की जगह दो अदा करनी है, लेकिन इसमें छुट्टी रुखसत नहीं है। पानी नहीं है, तीमुम करके नमाज पढ़नी है, इसकी रुखसत नहीं है। बाकी इबादत जो है, अगर आपके पास माल है तो जकात फर्द है, माल है तो बैतुल्लाह का हज फर्द है, और इसी तरह अगर आप सेहतमंद है तो आप पर रमजान और मुबारक के रोजे फर्द हैं। बाकी सारी इबादत के अंदर अल्लाह ने रुखसत दी है। लेकिन अगर आप बीमार हैं, खड़े होकर नहीं पढ़ सकते तो बैठ के पढ़नी है, बैठ के नहीं पढ़ सकते तो लेट के पढ़नी है, लेट के भी नहीं पढ़ सकते तो इशारों के साथ नमाज अदा करनी है। नमाज की छुट्टी, नमाज की रुखसत किसी हाल में नहीं है। हत्ता कि मैदान जिहाद है, तलवारों से तलवारें टकरा रही है, इस बात का डर है, इस बात का खौफ है, इस बात का अंदेशा है कि मैं शहीद हो जाऊंगा, मैं कत्ल कर दिया जाऊंगा। इस मौके पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा इकराम को नमाज पढ़ाई है और नमाज पढ़ने का हुक्म दिया है। मैदान जिहाद में भी नमाज की रुखसत और छुट्टी नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के जिंदगी के आखिरी आयाम है मेरे अजीज भाइयों। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम एक सहाबी रसूल के कंधे पे अपना एक बाजू मुबारक रखा हुआ, दूसरा बाजू दूसरे सहाबी रसूल के कंधे पे रखा हुआ मस्जिद की तरफ आ रहे हैं। सहाबा इकराम बयान करते हैं कि हमारी आंखों में आंसू हैं, अल्लाह अकबर, इस बात पे कि आप अलैहिस्सलाम के पांव मुबारक जमीन के साथ घसीटे जा रहे हैं, लेकिन इस हालत में भी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मस्जिद में आके नमाज पढ़ी और अपनी उम्मत को आखिरी नसीहत और वसीयत क्या की है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के। मेरे अजीज भाइयों, जो आखिरी अल्फाज थे, जो आखिरी कलिमात थे, जो आखिरी जुमले थे उम्मत मुहम्मदिया के लिए, अस्सलात अस्सलात व मा मलकत अयमानुकुम, नमाजों की हिफाजत करते रहना, नमाजों की हिफाजत करते रहना। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने आखिरी मौके के ऊपर भी अगर किसी चीज का हुक्म दिया है तो वह नमाज है। तो मेरे अजीज भाइयों, अल्लाह करे जो बातें मैंने सुनी है, अल्लाह ताला ये बातें, ये हदीसें, ये आयतें मेरे दिल में उतार दें, और अल्लाह ताला हम सबको मस्जिद में आकर बाजमात नमाज अदा करने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन समझ कर इन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन वमा अलैना लिल्बलाग मुबीन।